अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आपको मेरी रेमेडीज़ पसंद आ रही हैं, फीडबैक मुझे मिल रहा है, थैंक यू सो मच। सब्सक्राइब किया करें मेरी वीडियोस को ताकि मेरी अपडेट वीडियोस और जो रेमेडीज़ हैं आप तक ऑटोमेटिकली पहुंच जाया करें, आपको मिल जाया करें। आज जो मैं आपको बताने जा रही हूँ ये एक बहुत सिंपल और कीमती नुस्खा है। ये खांसी जो हमें अक्सर ऐसी लग जाती है, खुश्क, दो तरह की खांसी होती है, खुश्क और बलगम वाली। जो खुश्क खांसी होती है वो लग जाए तो जल्दी ख़त्म नहीं होती। ये खुश्क खांसी का मैं आपको बहुत सस्ता इलाज बता रही हूँ। ये वो चीज़ें हैं जो हमारे किचन में इजीली दस्तयाब होती हैं और हमें बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आपको खांसी लगे, आपने ये चीज़ें अपने किचन से उठानी है। अब ये देख लें आप चीज़ें, हमने इनको करना क्या है। ये है दालचीनी, मोटी इलायची, ये पुदीना है, वॉश करके रखा हुआ है मैंने, और ये है सब्ज़ इलायची। ये वो चीज़ें हैं जो हम इस रेमेडी में यूज़ करेंगे और आपको मैं कहवा बना के बताऊंगी। अब हमने करना क्या है, हमने जो है ये हमने एक बाउल लेना है। इसको हमने पहले से मैंने ये गर्म वाटर कर लिया था ताकि टाइम शॉर्ट लगे। हमने ये आंच जलानी है। उसके बाद इसके अंदर हमने 1 कप कहवे में, ये 3 कप वाटर डाला हुआ है मैंने, 3 कप वाटर डालना है। जब ये ड्राई होके 1 कप रह जाए तो कहवा हमारा रेडी हो जाएगा। ये 3 कप वाटर है। अब हमने इसके अंदर एक दालचीनी डालनी है, मोटी इलायची डालनी है, और ये 2 सब्ज़ इलायची डालने हैं। ये देखिए डल गए। अब हमने यहाँ से पुदीने के, ये देखिए पुदीने के लीव्स, पत्ते लेकर हमने इसके अंदर डाल देना है। डाल दिए। अब हमने इसको पकने देना है। इतना पकने देना है कि ये 3 कप है वाटर, पानी, और ये 1 कप रह जाए। अब आप ये देखें, ये उबल रहा है और पानी जो है वो पक रहा है। अब हम इसे पकने देते हैं। अब मैं इसके अलावा आपको एक और खांसी का नुस्खा बताती हूँ। ये पक रहा है, अब हम इसका वेट नहीं करते, तो टाइम वेस्ट नहीं करते, मैं आपको इसे पकने देते हैं। मैं आपको एक और रेमेडी बताती हूँ। ये जो है रेमेडी, ये एक नुस्खा है। ये नुस्खा ये है कि ये अदरक ले लिया था मैंने, इसको पील आउट कर लिया, इसका जो छिलका है वो उतार लिया। इसको हमने करना क्या है, इसका हमने क्रश करना है, बिल्कुल बारीक बारीक क्रश करेंगे। क्रश इस तरह करना है कि इसका हमने जूस निकालना है। ये देख लें आप, इसका हमने पानी लेना है। ये देखिए ये पानी निकल रहा है। एक अदरक लेना है, उसको छिलका उतार के उसको क्रश करके उसका ऐसे पानी लेना है। ये पानी बन गया। अब हमने इसको डालना है स्पून में। ये स्पून में डल गया। अब ये है ब्लैक पेपर, काली मिर्चें, इसका लाइट सा हमने इसके अंदर डालना है, बिल्कुल स्मॉल सा। ये देखें ना होने के बराबर इसके अंदर हल्का सा डालना है। ये देखें। फिर हमने यहाँ से हनी लेना है। ये देखिए ये बन गया। इसको हमने ऐसे मिक्स करना है। अब हमने इसको करना क्या है, करना ये है कि सोने से पहले, जब आपको पता हो कि आपने कुछ नहीं खाना और कुछ नहीं पीना, सोने लगे हैं, आपने ये ऐसे बना के ऐसे ही स्पून से आपने जो है वो अपने मुंह में डाल लेना है। और ये आपका जो है वो एक और खांसी का ही नुस्खा, और ये आपने कंटिन्यूसली तब तक करते रहना जब तक आपकी खांसी जाएगी नहीं, और जब चली जाएगी फिर आपने अंदर वक्फे वक्फे से जो है ना ये यूज़ करते रहना है। अदरक, काली मिर्चें और हनी, ठीक है। ये आपका एक नुस्खा रेडी हो गया। अब हमने जो पानी रखा था वो तकरीबन
जो है वो 1 कप हो रहा है। पक रहा है, पानी पक के इसका कलर जो है आप देख लें, बिल्कुल वो कलर पानी कलरलेस था जो पानी का, अब वो ये कलर हो गया है। दालचीनी, मोटी इलायची, सब्ज इलायची और पुदीना, ये देख लें ये पक रहा है। पानी पक चुका है, अब हम इसको कप में डालते हैं। ये पानी पक चुका है, अब हमने इसको ये देखिए पानी का कलर ऐसा हो गया, अब ये रेडी हो गया। अब हमने इसको कप में डालना है। ये देखिए, ये आप देख रहे हैं पानी का कलर बिल्कुल ऐसा हो गया है। अब आपने इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है हनी डालना है। ये देखिए, जितना आप मीठा पसंद करते हैं इसके अंदर आपने डाल के मिक्स करना है। और फिर आपने इसको रात को सोने से पहले, ज्यादातर नुस्खे बताए जाते हैं ताकि उनका जो है असर ज्यादा होता है, वो बेनिफिट ज्यादा रहते हैं। खाना खा चुके हो, सोने से पहले आपने ये कहवा बनाकर इस तरह जो है उसको पीना है। अपना ख्याल रखिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।